अगर किसी घर के बच्चे आपसे सीधे मुंह बात नहीं करते हैं तो समझ जाइए कि उस घर के बड़े आपकी गैर मौजूदगी में आपको अच्छे लफ्जों में याद नहीं करते हैं। याद रखो, बच्चे वही सीखते हैं जो वो सुनते और देखते हैं। उनका रवैया असली आईना है कि आपके बारे में उस घर के बड़े क्या सोचते हैं। इसलिए अपनी महफिल, अपने लफ्ज और अपनी सोहबत ऐसी रखो कि जब तुम मौजूद न भी हो तो तुम्हारी इज्जत बरकरार रहे। मजीद ऐसी हकीकतें जानने के लिए हमें फॉलो